थोड़ा कम ना खाई है पता नहीं देखो जी देखो फेमस हो गए इतना भयंकर मार दिया और मचावत है कि ना हाँ अगर अभी नहीं आता है इनाम नहीं आता भाई वीडियो बना भेज दो यहाँ तो शेयर हो जाएगी हम लोग को टीवी सब आ जाएगी। चलो भेजा जाएगी इसका व्यवस्था है भेजने में तो आता है हमको। ये देखिए हम लोग बचाने की कोशिश कर रहे हैं बट ट्रक वालों ने मार दिया इसको। एक तो बच गया है ये भी बहुत सीरियस केस है हो सकता है बचा लें हम लोग बस भगवान की दुआ है हो सकता है बच जाए बहुत अच्छा रहेगा। देखिए कैसे छटक रहा है ट्रक वालों ने मार दिया इसको और सब घिसरा के रस्सी से फेंक दिए। घर के अगल बगल वालों के पास बहुत गाय भैंस रखे थे चाहते तो रख के बचा सकते थे। एक हफ्ता ऐसे सड़ा उसके बाद लोग यहाँ पे फेंक दिए घिसराते हुए। हम लोगों ने देखा तो फिर इसको अब बचाने की कोशिश कर रहे हैं। पशु विभाग पे कई बार फ़ोन किया गया लेकिन पशु विभाग वाले फ़ोन ही नहीं उठाए। आज भी फ़ोन कर रहे हैं हम लोग देखे नहीं तो हम ही लोग कुछ करेंगे ही। हाँ चालू आप देखिए खा रहा है पता नहीं कौन ट्रक वाला की कौन मार दिया इसको। ये तो बच जाएगा एकदम उम्मीद है पूरा खाने भी लगा और एक है अब उसको भी हम लोग बचाने की भरपूर कोशिश करेंगे। बछड़े दोनों बछड़े हैं गाय के और देखिए ये लोग हैं काफ़ी मदद कर रहे हैं इसको कभी से खिला पिला रहे हैं। एकदम मरने वाला था एकदम लौट गया था मालूम है इसके शरीर में सब कीड़े लग चुके हैं। अभी हम लोग इसको नहलाएंगे फिर नीम का तेल लगाएंगे उसके बाद फिर इसको सुखाएंगे उसके बाद ये बचेगा। आप देख रहे हैं ये सब काफ़ी इसको बचाने के प्रयास में लगे हुए हैं। पशु विभाग वालों के पास फ़ोन किया कई बार और वो अभी तक फ़ोन ही नहीं उठा रहे हैं। और जहाँ ये सब चोट लगा था वहाँ के आदमी सब नालायक थे बस देख रहे थे आंसू आ रहे थे और कुछ नहीं मदद कर रहे थे। जबकि अगल बगल बहुत गाय भैंस रखे हैं सब चाहते तो उसको रख करके बचा सकते थे। जब नया नया चोट लगा था इन लोग तो उतनी ताकत नहीं कमज़ोर हुई थी इनकी। और वो जो वहाँ पे पड़ा हुआ है उसमें तो बहुत ज़्यादा जान था लेकिन उसका एक आँख सड़ चुका है और एक आँख बची हुई है उसको भी हम लोग बचाएंगे। बस यहाँ पे जो आ रहे हैं जा रहे हैं कुछ मदद नहीं कर रहे हैं बस वैसे ही देख के चले जा रहे हैं निकम्मे साले सब। ठीक है अब हम लोग अब प्रयास करेंगे। हमें वीडियो बनाने का कोई शौक़ नहीं है लेकिन वैसे हमें तो ये भी बनाना ठीक नहीं लग रहा था लेकिन देखें एक बच रहा है तो कहीं बना दिया जाए इसका। नहीं तो ये ज़्यादा मतलब कोई मर रहा है तड़प रहा है उसका वीडियो बनाना ठीक नहीं है बट लोगों को संदेश देने के लिए हमने ऐसा थोड़ा बहुत किया है। ठीक।